हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम सीखेंगे स्नेक प्लांट का प्रोपगेशन बाय द मेथड विच इज नोन एज रूट डिवीजन मेथड। या आपने नाम ध्यान से सुना, जड़ों को डिवाइड करके नया प्लांट बनाते हैं। चलिए सीखते हैं ये कैसे बनेगा। पहले आपको एक मैच्योर स्नेक प्लांट लेना है। इसको बहुत ही आराम से आप पहले इसको पॉट से अलग कर दीजिए। पॉट से अलग करने के बाद में जब आप इसकी रूट्स को ध्यान से देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि रूट्स के बीच में गैप है। उसके बाद में केयरफुली किसी भी नाइफ या हाथ की मदद से इसको अलग कर दें। बस हाँ, एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जो भी पार्ट आप अलग करेंगे उस पार्ट में रूट और शूट सिस्टम दोनों होना चाहिए। उसके बाद में इसी पार्ट को आपको वेल ड्रेनिंग पॉटिंग मिक्स में प्लांट करना है, पानी डालना है और शेड एरिया में रखना है। थोड़े दिनों बाद नए रूट्स डेवलप हो जाएंगे और ये नए प्लांट्स में कन्वर्ट हो जाएगा। ऐसे ही ग्रीन टिप्स के लिए फॉलो करें मेरा चैनल वर्ड योर फॉर लाइफ। थैंक यू।